पर्यायवाची समानार्थी शब्द। एक ही अर्थ को बताने वाले अनेक शब्द पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। पर्यायवाची शब्दों के प्रयोग में अत्यंत सावधानी की आवश्यकता होती है, क्योंकि यह आवश्यक नहीं कि जिस प्रसंग में एक शब्द का प्रयोग किया जा रहा है उसी प्रसंग में उसका पर्यायवाची भी प्रयुक्त हो सके। जैसे अपर्णा गंगोत्री से गंगा जल लाई। वाक्य में प्रयुक्त जल के स्थान पर उसके पर्यायवाची शब्द पानी का प्रयोग अर्पणा गंगोत्री से गंगा पानी लाई उपयुक्त नहीं होगा। समान अर्थ प्रकट करने वाले शब्द पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। हिंदी में प्रयोग होने वाले कुछ पर्यायवाची शब्द इस प्रकार है। अम्ब का पर्यायवाची है अम्बा, माँ, माता, जननी, धात्री, अंबिका। अंबर का पर्यायवाची नभ, व्योम, गगन, शून्य, अंतरिक्ष, आकाश। अचल का पर्यायवाची पहाड़, पर्वत, नग, कुट, गिरी, भूधर। अग्नि का पर्यायवाची आग, अनल, पावक, ज्वाला, वैश्वानर। अतिथि का पर्यायवाची अभ्यागत, आंगतुक, मेहमान, पाहुना। अश्व का पर्यायवाची है घोड़ा, तुरंग, सैंधव, हय, घोटक, वाजी। आभूषण का पर्यायवाची है भूषण, गहना, अलंकार, विभूषण, जेवर, आभरण। आंख का पर्यायवाची नेत्र, नयन, चक्षु, अक्षी, लोचन, विलोचन, दृग। आनंद का पर्यायवाची हर्ष, उल्लास, प्रमोद, खुशी, प्रसन्नता। असुर का पर्यायवाची है दैत्य, दानव, राक्षस, निशाचर, तमीचर, धनुज। आज्ञा का पर्यायवाची है आदेश, निर्देश, हुक्म। आग का पर्यायवाची है अग्नि, पावक, ज्वाला, अनिल, हुताश्न, वहीन। इंद्र का पर्यायवाची है महेंद्र, देवराज, सुरेंद्र, देवेंद्र, सुरपति, सुरेश, पुरंदर। इच्छा का पर्यायवाची आकांक्षा, कामना, मनोरथ, चाह, लालसा, अभिलाषा, ऐषणा। उम्र का पर्यायवाची आयु, वय, वयस। कपड़ा का पर्यायवाची वस्त्र, पट, वसन, चीर, अंबर। कवि का पर्यायवाची है कल्पक, श्रेष्ठा, काव्यकार, रचनाकार, कलाकार। कुबेर का पर्यायवाची है यक्षराज, धनाधिप, धनद, धनपति। कौशल का पर्यायवाची है कुशलता, निपुणता, चातुर्य, चतुराई, दक्षता, प्रवीणता। गाय का पर्यायवाची है गो, धेनु, सुरभि, गौ, दुधा। गणेश का पर्यायवाची गजानन, लंबोदर, एकदंत, गणपति, विघ्नेश, मूषक वाहन। गंगा का पर्यायवाची है भागीरथी, सुरनदी, देवसरी, त्रिपथगा, सुरसरी, जाह्नवी, सुरसरिता। गरीब का पर्यायवाची है निर्धन, विपन्न, धनहीन, अकिंचन, अर्थहीन। चंद्रमा का पर्यायवाची है शशि, शशांक, इंदु, रजनीश, विधु, सोम, हिमांशु, राकेश, कलानिधि, मयंक, निशाकार। जीभ का पर्यायवाची है जिह्वा, रसना, रसा, ईला। दिन का पर्यायवाची है दिवस, दिव, वार, वासर, अहन। दांत का पर्यायवाची है दंत, दशन, रदन, रद, द्विविज। दूध का पर्यायवाची है दुग्ध, पय, क्षीर, गोरस। धन का पर्यायवाची है वित्त, अर्थ, संपत्ति, लक्ष्मी, श्री, द्रव्य। ध्वज का पर्यायवाची आपगा, निम्नगा, सरिता, सरी, तटिनी, तरंगिणी, सलीला। नाव का पर्यायवाची नौका, तरी, तरिणी, डोंगी, जलवाहक, कश्ती। पुष्प का पर्यायवाची है कुसुम, फूल, प्रसून, सुमन, कुडमल, पुहुप। पशु का पर्यायवाची है चौपाया, जंतु, जानवर, चतुष्पद। पक्षी का पर्यायवाची खग, विहग, द्विज, अंडज, नभचर, पंखी। पंडित का पर्यायवाची सुधी, मनीषी, बुद्ध, कोविद, विद्वान। पर्वत का पर्यायवाची है चट्टान, अचल, गिरी, शैल, भूधर, महीधर, नग, पहाड़, अद्री। पवित्र का पर्यायवाची है निष्कलुष, अकलुष, निर्मल, पुण्य, शुद्ध, शुचि, पूत, पावन। प्राकृतिक का पर्यायवाची है स्वाभाविक, नैसर्गिक, प्रकृत, कुदरती। बिजली का पर्यायवाची है चपला, चंचला, दामिनी, विद्युत, तड़ित, सौदामिनी। बुद्धि का पर्यायवाची अक्ल, प्रज्ञा, मेधा, विवेक, प्रतिभा, ईड़ा, मनीषा। भवन का पर्यायवाची है महल, आलय, सदम, अट्टालिका, परिसर, मकान। भाव का पर्यायवाची उद्गार, मनोभाव, संवेदन, अनुभूति, मनस्थिति, भावना। भय का पर्यायवाची डर, भीति, हतकंप, विकंप, कदर्य, प्रकंप। मित्र का पर्यायवाची है मीत, सहचर, साथी, सखा, दोस्त, सुहृद। मछली का पर्यायवाची है मीन, मकर, मत्स्य, सफरी, सहरी, जलजीवा, झक्ष। मुक्ति का पर्यायवाची है मोक्ष, निर्वाण, परमपद, सद्गति, कैवल्य।
मस्तक का पर्यायवाची है सिर, चूड़ा, माथा, ललाट, भाल, शीश, शीर्ष। मृत्यु का पर्यायवाची है मौत, मरण, देहांत, शरीरांत, निधन, ब्रह्मलीन, स्वर्गवास, प्राणांत। मिट्टी का पर्यायवाची है मृतिका, रज, धूलि, सेकत, रेत, मृदा। यश का पर्यायवाची है कीर्ति, मान, सम्मान, सुनाम, प्रसिद्धि, ख्याति। यमुना का पर्यायवाची है कालिंदी, जमुना, कालनंदिनी, नीलांबरा, असित, सलिला। योगी का पर्यायवाची है यति, सन्यासी, साधु, तपी, वैरागी, ग्रह त्यागी। और ऋषि का पर्यायवाची है मुनि, चिंतक, स्वामी, विचारक, तत्वदर्शी, तत्वज्ञ। हमने सीखा समान अर्थ वाले शब्दों को पर्यायवाची शब्द, समानार्थी या समानार्थक शब्द कहते हैं। इनके अर्थ में सूक्ष्म अंतर होता है जिनके आधार पर इन्हें प्रयोग किया जाता है। प्रसंग के अनुसार पर्यायवाची शब्दों का प्रयोग करने से भाषा में सुंदरता तथा स्पष्टता आती है।